अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। वेलकम बैक टू तलाश फेस एकेडमी। मैं हूं मोहम्मद तला और आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग सॉल्व करने वाले हैं फर्स्ट डे के न्यूमेरिकल्स। और फर्स्ट डे के न्यूमेरिकल्स में बारी है हमारे चैप्टर नंबर 8 को स्टार्ट करने की। और आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग सॉल्व करने वाले हैं न्यूमेरिकल्स फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 1 टू क्वेश्चन नंबर 5। तो देखो, जो क्वेश्चन नंबर 1 है उसमें एक ऑब्जेक्ट है और वो कनेक्ट हुआ है टू वन एंड ऑफ हॉरिजॉन्टल स्प्रिंग। एक हॉरिजॉन्टल स्प्रिंग है, उसके साथ जो है वो ऑब्जेक्ट कनेक्ट हुआ है और जो दूसरा एंड है उस हॉरिजॉन्टल स्प्रिंग का वो है फिक्स्ड। अच्छा, फिर हमने क्या किया, हमने एक ऑब्जेक्ट को पुल किया उसके राइट साइड पर एक्स एक्सिस में। एक्सटर्नली बाय अप्लाइड फोर्स, एक फोर्स अप्लाई करी एक्सटर्नली जो कि 20 न्यूटन थी और उसकी वजह से जो स्प्रिंग है वो स्ट्रेच हो गया और उसका डिस्प्लेसमेंट हो गया 1 सेंटीमीटर। तो पहले पार्ट में पता करना है वैल्यू ऑफ फोर्स कांस्टेंट। ठीक है, हमें वैल्यू पता करनी है फोर्स कांस्टेंट की के की। इफ़ मास इज़ 4 किलोग्राम, मास गिवन है 4 किलोग्राम। अच्छा, सेकंड पार्ट में हमें डिटरमाइन करना है द पीरियड ऑफ ऑसिलेशन। ठीक है, वो बॉडी जो वाइब्रेट करी बाद में, तो वो जब हम फोर्स को रिमूव कर देंगे तो कितना होगा उसका टाइम पीरियड। तो देखो, बिल्कुल वही वाला केस है, यानी कि हमारा स्प्रिंग मास सिस्टम वाला, इसके अंदर एक स्प्रिंग है हॉरिजॉन्टल, उससे हमने एक ऑब्जेक्ट को हमने एक हैंग किया हुआ है, सॉरी हमने उसको सिर्फ ज्वाइन किया हुआ है। अच्छा, फिर हम क्या कर रहे हैं, हम इसके ऊपर एक फोर्स अप्लाई कर रहे हैं एक्सटर्नली, जिसकी वजह से वो स्ट्रेच हो रहा है। और कितनी स्ट्रेच आ रहा है उसमें, स्ट्रेच आ रहा है उसमें थ्रू अ डिस्टेंस ऑफ 1 सेंटीमीटर। ऑब्जेक्ट का मास 4 किलोग्राम है, तो हमें फोर्स कांस्टेंट यानी के की वैल्यू पता करनी है और पीरियड ऑफ ऑसिलेशन भी पता करना है। सो क्लियरली फोर्स गिवन है 20 न्यूटन, डिस्प्लेसमेंट 1 सेंटीमीटर। सो उसको कन्वर्ट करना होगा मीटर्स में, यानी कि डिवाइड बाय 100, तो 0.01 मीटर। और फिर के की वैल्यू फाइंड करनी है और मास गिवन है 4 किलोग्राम। सो क्या होगा उसका पीरियड ऑफ ऑसिलेशन यानी कि टाइम पीरियड। तो इन केस ऑफ स्ट्रेच स्प्रिंग हमें पता है हुक्स लॉ होता है एफ इज इक्वल टू के एक्स। सो यहाँ से वैल्यू अलग कर लेते हैं के की, तो ये आ जाएगा एफ अपॉन एक्स। वैल्यूज पुट करनी है, फोर्स की जगह आ गया 20 और डिस्प्लेसमेंट है 0.01। सो के का आंसर आ गया 2000 न्यूटन पर मीटर। सेकेंड हमें पता करना था पीरियड ऑफ ऑसिलेशन। सो पीरियड ऑफ ऑसिलेशन के लिए टी इज इक्वल टू 2 पाई अंडर रूट एम अपॉन के। ठीक है, तो मास भी गिवन है हमें कि हमने अभी भी फाइंड करा है 2000। सो 4 डिवाइड बाई 2000, पाई की वैल्यू 3.142 मल्टीप्लाई बाई 2। ये कम्प्लीटली सॉल्व करने के बाद आंसर आ जाएगा 0.281 सेकेंड, यानी कि उस ऑब्जेक्ट का जो पीरियड ऑफ ऑसिलेशन होगा वो होगा 0.281 सेकेंड। क्वेश्चन नंबर 2 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक फिक्स्ड सपोर्ट से एक स्प्रिंग के ज़रिए हमने एक बॉडी को हैंग कर दिया। ठीक है ना, हमने एक बॉडी को यहाँ पर हैंग किया हुआ है और जब हमने उसको हैंग किया हुआ है तो यकीनन उसके ऊपर जो फोर्स अप्लाई हो रही होगी वो होगी उसके वेट की फोर्स। अ बॉडी हैंगिंग फ्रॉम अ स्प्रिंग इज सेट इनटू मोशन। मोशन में हमने उसको लेकर आए एंड द पीरियड ऑफ ऑसिलेशन जो वो उसका टाइम पीरियड है वो है 0.5 सेकेंड। अच्छा, फिर जब बॉडी रेस्ट में आ गई तो फिर क्या हुआ, इट इज़ रिमूव्ड। ठीक है, हाउ मच शॉर्टर विल बी द स्प्रिंग व्हेन इट कम्स टू रेस्ट। स्प्रिंग कितना शॉर्टर होगा। ठीक है, बॉडी को हमने जैसे ही रिमूव किया तो देखो इसके वेट की वजह से उसके अंदर ऑसिलेशन प्रोड्यूस हुआ था। जैसे ही मैं बॉडी को हटा दूंगा तो ये जो स्प्रिंग स्ट्रेच हुआ है ये कुछ शॉर्टर हो जाएगा। कितना शॉर्टर हो जाएगा, फॉर एग्जांपल यहाँ तक आ गया, तो एक्चुअली डिस्प्लेसमेंट कितना था और वो डिस्प्लेसमेंट किसकी वजह से आया था, जब हमने उस पर बॉडी को हैंग किया था तो बॉडी के वेट की वजह से आया था। तो हमें एक्चुअली डिस्प्लेसमेंट ही पता करनी है। टाइम पीरियड है 0.5 सेकेंड, डिस्प्लेसमेंट फाइंड करनी है और वैल्यू ऑफ जी तो हमें पता ही होती है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। इन केस ऑफ बॉडी अटैच विद स्ट्रिंग हमें पता है हुक्स लॉ एफ इज इक्वल टू के एक्स होता है, लेकिन क्योंकि मैंने बॉडी को हैंग किया हुआ था तो जो फोर्स है वो बराबर होगी वेट के। सो जहाँ पर आ रहा था फोर्स वहाँ पे हम W लिख सकते हैं और W खुद किसके बराबर होता है, W बराबर होता है mg के, तो mg इज इक्वल टू के एक्स। अच्छा, रीअरेंज कर लेते हैं, x की वैल्यू निकाल लेते हैं तो ये आ जाएगा mg अपॉन के। और फिर हमने क्या करा, हमने थोड़ा सा रीअरेंज करा दोबारा से, m और k को एक साथ लिखा, g को अलग लिख दिया। लेट्स से ये हो गया हमारी इक्वेशन नंबर 1। हमने वैल्यू ऑफ x फाइंड कर लिए यानी कि डिस्प्लेसमेंट। अच्छा, अब देखो टाइम पीरियड खुद किसके बराबर होता है, 2 पाई अंडर रूट एम अपॉन के। तो जहाँ पे लिखा हुआ है ना एम अपॉन, सबसे पहले चलो स्क्वायरिंग कर लेते हैं उसके बाद समझाते हैं। स्क्वायरिंग कर लिया तो ये हो गया टी का स्क्वायर और इधर भी स्क्वायरिंग आ गई तो ये हो गया 4 पाई अंडर रूट एम अपॉन के का होल स्क्वायर। ठीक है, तो स्क्वायर से इसका कैंसिल हो जाएगा रूट एम अपॉन के का, बाकी टी का स्क्वायर टी स्क्वायर, 2 का स्क्वायर 4, पाई का स्क्वायर पाई स्क्वायर।
सो एम अपॉन के की वैल्यू को अलग कर लिया, तो जो 2 पाई है यानी कि इसका स्क्वायर जो होगा 4 पाई स्क्वायर, वो आ जाएगा टी स्क्वायर के साथ डिवाइड में, ठीक है, वो डिवीजन के अंदर आ गया। अब हमें क्या करना है, अब ऊपर देखो इक्वेशन नंबर 1, इक्वेशन नंबर 1 से हमें वैल्यू नज़र आ रही है, इक्वेशन ये जो वैल्यू है एम अपॉन के की, इसको हम रख देते हैं इक्वेशन नंबर 1 में। ये जो कंप्लीट वैल्यू है, इस वैल्यू को हम रख रहे हैं इक्वेशन नंबर 1 में, किसकी जगह पर, एम अपॉन के की जगह पर। तो ये हो जाएगा टी स्क्वायर डिवाइड बाई 4 पाई स्क्वायर, और जी साथ में लिखा हुआ है। सो टाइम की वैल्यू 0.5 जो पीरियड ऑफ ऑसिलेशन गिवन था, पाई की वैल्यू 9.8 और जी की वैल्यू भी ऑलमोस्ट 9.8 है, पाई का स्क्वायर हो गया, और ये आ गया 0.062 मीटर्स। और अगर हम चाहते हैं इसको कन्वर्ट कर लें मीटर्स में, तो हमें क्या करना है, हमें इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 100 से। तो जैसे ही मल्टीप्लाई बाय 100 कराएंगे, आंसर आएगा 6.2, और अब वो हो गया यूनिट सेंटीमीटर, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसको बहुत मरतबा समझना है। क्वेश्चन नंबर 3, ठीक है, ये जो न्यूमेरिकल आया है ये वेव मोशन से रिलेटेड है। एक पाइप है, उसकी लेंथ गिवन है 2.46 मीटर, डिटरमाइन द फ्रीक्वेंसीज ऑफ द फंडामेंटल मोड। फंडामेंटल मोड की फ्रीक्वेंसी पता करनी है, एंड द फर्स्ट 2 ओवरटोन्स यानी कि सेकंड वाली और थर्ड वाली पता करनी है, जो उसके अलावा है, फंडामेंटल के अलावा वाली। और पाइप जो है वो पहले वाले केस में ओपन है बोथ एंड्स पर। अच्छा, टेक करना है स्पीड ऑफ साउंड 344 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, स्पीड ऑफ साउंड है इन एयर। सेकेंड पार्ट, व्हाट आर द फ्रीक्वेंसीज डिटरमाइन इन ए। सेम क्वेश्चन रिपीट करना है जो हमने ए पार्ट में सॉल्व कराया, लेकिन अब फ़र्क सिर्फ इतना है कि जो पाइप है वो है क्लोज्ड एट वन एंड, यानी कि वो ओपन पाइप नहीं है, वो है क्लोज्ड पाइप। पहला वाला जो केस था वो था ओपन पाइप वाला, पाइप इज़ ओपन, ये आ गया, और अब जो है वो है क्लोज्ड एट वन एंड। और थर्ड पार्ट में फॉर द केस ऑफ ओपन पाइप, ओपन वाले पाइप का ही एक और क्वेश्चन है, हाउ मेनी हार्मोनिक्स आर प्रेजेंट इन द नॉर्मल ह्यूमन बीइंग हेयरिंग रेंज। और वो रेंज तो हमें पता है, इंसानी समात की जो हद है वो है 220 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज। तो ये पता करना है कितने ऐसे हार्मोनिक्स होंगे जो इसके दरमियान में होंगे। डेटा भी लंबा चौड़ा सा है, लेंथ है 2.46 मीटर, स्पीड ऑफ साउंड 344, ओपन पाइप के लिए न्यू 1 पता करना है, न्यू 2, फ्रीक्वेंसी को न्यू से भी शो कर सकते हैं और हम एफ से भी शो कर सकते हैं, दोनों तरीके हैं। तो मैंने यहाँ पे न्यू को यूज़ करा है क्योंकि वही एक्चुअल सिंबल है। न्यू 2 पता करना है, सेकंड फ्रीक्वेंसी, थर्ड फ्रीक्वेंसी, और सेम फॉर क्लोज पाइप सॉल्व करना है, न्यू 1, न्यू 2 और न्यू 3, और नंबर ऑफ हार्मोनिक्स फाइंड करने हैं। और नॉर्मल ह्यूमन बीइंग की जो हेयरिंग रेंज है वो है फ्रॉम 20 हर्ट्ज टू 20,000 हर्ट्ज। अच्छा, ओपन पाइप वाले केस के अंदर जो हमारी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला है वो है V/2L। सो न्यू 1 बराबर आएगा V/2L, V है 344, और यहाँ पर डिवाइड बाय 2L करना है, और कैलकुलेटर में वैल्यू रखने के लिए ब्रैकेट लाजमी लगाना, वरना सब गलत हो जाएगा। सो ब्रैकेट लगा के सॉल्व करोगे तो कंप्लीट आंसर आएगा 69.9, जिसको हम राउंड ऑफ कर लेंगे 70 हर्ट्ज के बराबर। ये हमारी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी ओपन पाइप वाले केस में। और सेकंड में हमें पता है सेकंड फ्रीक्वेंसी फाइंड करने के लिए सिर्फ फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी को मल्टीप्लाई बाय 2 करना है इन केस ऑफ ओपन पाइप। सो वही 70 मल्टीप्लाई बाय 2 करना पड़ेगा, तो वो आ जाएगा 70 इंटू 2 140 हर्ट्ज। और इसी तरीके से तीसरे पार्ट के लिए मल्टीप्लाई बाय 3 कराएंगे न्यू 1 को, ये ओपन पाइप के लिए कंडीशंस होती हैं। सो मल्टीप्लाई बाय 3 ये हो जाएगा 210 हर्ट्ज। नाउ सेम क्वेश्चन सॉल्व करना है फॉर क्लोज्ड पाइप। और क्लोज पाइप के लिए जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला है वो है V/4L, उसका था V/2L, इसका है V/4L। सो फिर वही बात है, कैलकुलेटर जब वैल्यू पुट करनी है तो ब्रैकेट लाजमी लगाना है, वरना सब गलत हो जाएगा। ये है 344 डिवाइड बाय 4 इंटू 2.46, ये आ जाएगा 35 हर्ट्ज न्यू 1। अब क्लोज्ड पाइप वाले केस में जो है ना कंडीशन थोड़ी सी अलग थी, और वो क्या है, हमें ऑड नंबर्स यूज़ करने होते हैं। तो जो सेकंड फ्रीक्वेंसी है न्यू 2 वो बराबर होता है 3 न्यू 1 के, यानी कि पहले के लिए तो समझ लो 1 ही लिखा हुआ है, कुछ और तो लिखा हुआ नहीं, लेकिन सेकंड के लिए यहाँ पर आएगा सेकंड ऑड नंबर, और वो क्या है, वो है 3। सो वही जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी आई थी क्लोज पाइप में 35, उसको मल्टीप्लाई बाय 3 करेंगे, ये आ जाएगा 105 हर्ट्ज। और फिर इसी के साथ साथ तीसरे के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तीसरा ऑड नंबर यूज़ करना है। पहला ऑड नंबर था 1, दूसरा ऑड नंबर हमने यहाँ पे इस्तेमाल किया 3, और जो तीसरा ऑड नंबर है वो है 5। सो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी को तीसरी हार्मोनिक के लिए तीसरे ऑड नंबर से मल्टीप्लाई कराएंगे तो हो जाएगा 5 इंटू 35, यानी कि 175 हर्ट्ज। और फिर हमारा आखिरी पार्ट के अंदर नंबर ऑफ हार्मोनिक्स कैलकुलेट करने, जो कि हमें मालूम है
जो भी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है उसको डिवाइड करना है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी से। मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी हमें गिवन है 20,000 हर्ट्स, तो वही 20,000 हर्ट्स लिखा और फिर उसको डिवाइड कराना है हमें फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के साथ। और फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कौन सी उसकी थी, ये थी फॉर ओपन पाइप। ओपन पाइप में हमने फाइंड करी है पहले वाले पार्ट में 69.9, जिसको हमने राउंड ऑफ किया था 70 के बराबर, सो ये आ जाएगा 285.71। इतने हार्मोनिक्स होंगे जो कि हेयरिंग रेंज में होंगे। एक सिमिलर क्वेश्चन है लेकिन शॉर्टर है। एक स्टैंडिंग वेव है जिसको इस्टेब्लिश करा है हमने एक लॉन्ग स्ट्रिंग में, और क्या है उसकी लेंथ है 120 सेंटीमीटर और वो फिक्स्ड है बोथ एंड्स पर। द स्ट्रिंग वाइब्रेट्स इन 4 सेगमेंट, जो स्ट्रिंग है वो वाइब्रेट कर रही है 4 सेगमेंट्स में, ठीक है। तो जबकि उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है, फ्रीक्वेंसी है 120 हर्ट्स। डिटरमाइन द वेवलेंथ, हमें वेवलेंथ फाइंड करनी है, एंड व्हाट इज़ द फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी वो भी पता करना है। सो देख लो, लेंथ 120 सेंटीमीटर डिवाइड बाय 100 कराएंगे तो ये हो जाएगा 1.2 मीटर। फिर नंबर ऑफ़ हार्मोनिक्स, जो नंबर ऑफ़ लूप्स हैं, सेगमेंट्स हैं, वो हैं 4। उसके बाद हमें 4 की ही फ्रीक्वेंसी पता है 120 हर्ट्स है, तो हमें पता करनी है वेवलेंथ 4 लूप्स की, जो कि लैम्डा 4 कह सकते हैं, और हमें फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी भी पता करनी है। फिर क्या आ गया, न्यू 4 बराबर होता है 4 न्यू 1 के। क्वेश्चन नंबर 3 में भी ऐसे ही करा था, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी को इस्तेमाल करना है। तो क्या हो सकता है, 4 120 है न्यू 4 के बराबर, ठीक है ना। ये जो न्यू 4 है इसकी जगह पे आ जाएगा 120, और फिर न्यू 1 की वैल्यू पता करनी है तो 4 आ जाएगा इस तरफ डिवाइड में, तो 120 डिवाइड बाय 4, ये आंसर आ जाएगा हमारे पास 30 हर्ट्स के बराबर। तो पहले पार्ट में हमने फाइंड कर ली है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। नाउ वेवलेंथ के लिए काम करना है। हमें पता है कि जो फॉर्मूला होता है न्यू 1 का वो होता है V/2L। तो हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले V की वैल्यू पता करेंगे। तो न्यू 1 की जगह पर आ गया 30, ठीक है, ऑलरेडी हमने फाइंड करा है यहाँ पर, और लेंथ जो है 1.2 मीटर है, ठीक है। रीअरेंज करके 30 इंटू 2.4, स्पीड का आंसर आ जाएगा, जो स्पीड ऑफ स्टैंडिंग वेव है 72 मीटर पर सेकेंड। और जब हमने इसको सॉल्व कर लिया तो अब लैम्डा भी फाइंड कर सकते हैं, V = न्यू लैम्डा होता है। सो V की वैल्यू है 72 न्यू 4, ठीक है, 120, और ये जब इधर जाके डिवाइड होगा तो 72 डिवाइड बाय 120 ये आ जाएगा 0.6 मीटर्स के बराबर। क्वेश्चन नंबर 5 जो कि है स्पीड ऑफ साउंड से रिलेटेड। कैलकुलेट द स्पीड ऑफ साउंड इन एयर एट एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जो कि गिवन है 1 पास्कल होता है, यानी कि 1.01 10⁵ न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। 1 ATM होता है, जिसको अगर हम पास्कल में करें या न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में तो आएगा 1.01 10⁵. और फिर गैमा की वैल्यू गिवन है फॉर एयर, कि डायटोमिक गैस है तो उसके लिए गैमा की वैल्यू होती है 1.40, और फिर आ जाएगी वैल्यू ऑफ डेंसिटी ऑफ एयर 1.2 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। तो स्पीड ऑफ साउंड इन एयर के लिए सिंपल सा फॉर्मूला जो हमें यूज़ करना है, डेटा तो यही है। फॉर्मूला होता है फॉर स्पीड ऑफ साउंड इन एयर गैमा P/ρ। सो हम गैमा P/ρ को सॉल्व करेंगे। गैमा हमें पता है 1.4 के बराबर है, P है 1 ATM यानी कि 1.01 10⁵ पास्कल, और फिर डिवाइड में लिखी हुई है डेंसिटी ऑफ एयर जो कि है 1.2। तो वैल्यूज पुट करनी है कैलकुलेटर के अंदर, तो सिंपली हमारा आंसर आ जाएगा 343.3 मीटर पर सेकेंड। और ये वैल्यू आप वैसे भी याद रखो, स्पीड ऑफ साउंड एटमॉस्फेरिक कंडीशंस में इतनी होती है, 343.3 मीटर पर सेकेंड। दैट्स इट, आज के लिए यही 5 क्वेश्चंस हैं। आई होप समझ में आ गए होंगे, थोड़े से मुश्किल हैं, बट ये है कि आपको समझना पड़ेगा कि ओपन पाइप और क्लोज पाइप में क्या डिफरेंस है। सो अगर ये डिफरेंस समझ जाओ तो उन क्वेश्चंस को भी आप इजीली अटेम्प्ट कर सकते हो। और फिर भी अगर कोई कन्फ्यूजन है सो यू मस्ट राइट इन द कमेंट सेक्शन, आई विल ट्राई टू रिप्लाई ऑल द क्वेरीज। आज की वीडियो के लिए काफ़ी है, नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।